तो मैं यही कह रही हूँ, जितना हो सके ना भाई बाहर घूम के ना आवारागर्दी कर लो थोड़ी सी। जो लोग बहुत ज़्यादा ओवर बहुत ज़्यादा एक्सेसिव घूम रहे हैं उनको तो थोड़ा कम करके फोकस करना चाहिए। बट अगर कोई कुछ भी नहीं घूम रहा ना बाहर, तुम लोग बहुत ज़्यादा बैठे रहते हो या मेंटली अजीब सा हो चुके हो तुम, तो तुम ऐसी जगह जाओ जहाँ तुम्हें बहुत अच्छा लगे। नेचर में जाओ, ग्रास पे बैठो, चलो वहाँ पे पानी को देखो, वहाँ पे पैर डाल के बैठ जाओ पानी में, देखना मगरमच्छ नहीं हो बस। और अलग अलग चीज़ें करो यार, पेड़ों को गले लगा लो, ये सब चीज़ों से बहुत ज़्यादा ना मेंटली जो तुम्हारी वो है ना वो ठीक हो जाती है।